आज हम सीखेंगे स्ट्रेट केबल बनाना। ठीक है, उसके लिए हमारे पास एक टीपी केबल का टाइप है, यूटीपी केबल, अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर, क्रिम्पिंग टूल है और RJ45 के कनेक्टर्स हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले इसका ऊपर का कवर उतारेंगे। ठीक है, एक्स्ट्रा जो धागे वाली वायर है इसका कोई काम नहीं है, इसको काट देंगे। इसमें आप देख सकते हैं 4 पेयर्स होते हैं, 4 पेयर्स अलग अलग कलर के। सबको खोल लेंगे, सभी ट्विस्टेड को, और सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद जो इसकी कलर कोडिंग है स्ट्रेट की यूनिवर्सल, उसमें इसको लगाएंगे। ऑरेंज वाइट ऑरेंज को सबसे पहले, फिर इसके बाद ऑरेंज वाइट ऑरेंज, फिर ग्रीन वाइट को उठाएंगे, फिर ब्लू, फिर ब्लू वाइट, फिर ग्रीन, फिर ब्राउन वाइट और ब्राउन। सबको लाइन में लगा के सीधा करेंगे, चेक करेंगे और जितनी ज़रूरत है उतना रख के बाकी सारी वायर्स लाइन में काट देंगे। उसके बाद कनेक्टर लेंगे और एज इट इज़ इसको कनेक्टर में डाल देंगे। चेक करेंगे, यहाँ से इनकी पिन भी चेक कर सकते हो आप यहाँ पे कि वायर पहुँच चुकी है या नहीं। उसके बाद क्रिम्पिंग टूल से इसको पंच कर देंगे। पंच करने के बाद आप देखेंगे आपका स्ट्रेट केबल का कनेक्टर तैयार है।